إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد. اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك واللعن على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: حسين مني وأنا من الحسين، أحب الله من أحب حسين، إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. أيام عزاء کہ یہ آخری دن اللہ آپ تمام حضرات کی عزاداری کو قبول فرمائے، اور انشاءاللہ آئندہ برس یہ منحوس بیماری یہ کرونا ختم ہو کہ ہم انشاءاللہ ہر سال کی طرح اگلے سال عزا کر سکیں. آئیے مل کے دعا کرتے ہیں، خدا ہماری اس سال کی عزاداری کو آخری عزاداری قرار نہ دے. میں نے جو حدیث پڑھی ہے، بہت طولانی تقریر نہیں ہونی ہے، میں نے جو حدیث پڑھی ہے سب جانتے ہیں، پیغمبر نے فرمایا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. اللہ اس سے محبت کرتا ہے جو حسین سے محبت کرتے ہیں. یا بعض کہتے ہیں ہو سکتا ہے یہ دعا کے معنی میں ہو، تو ترجمہ یہ ہوگا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، اللہ اس سے محبت کر جو حسین سے محبت کرے. ان الحسین مصباح الہدا والسفینۃ النجا، حسین ہدایت کا چراغ ہے اور نجات کی کشتی ہے. گویا پیغمبر اکرم نے ہم کو آپ کو نسخے دے دیے، محبوب خدا بننا ہے حسین سے محبت کرو، معشوق خدا بننا ہے حسین سے محبت کرو، ہدایت چاہتے ہو تو در حسین پر آؤ، نجات چاہتے ہو تو در حسین پر آؤ. نہ بغیر حسین کے ہدایت مل سکتی ہے، نہ بغیر حسین کے نجات مل سکتی ہے. سوال اس بات کا ہے کہ آخر اتنا زیادہ ہم لوگ حسین حسین کیوں کرتے ہیں؟ جواب اس کا صاف ہے، ہم کو آپ کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ. یہی ہے نا، ہمارا اور آپ کا خالق اور مالک کون ہے؟ اللہ. لیکن ذریعہ کون بنا ہے؟ ماں باپ. ماں باپ ذریعہ بن گئے تو قرآن کیا کہتا ہے؟ انشکر لی ولے والدے، میرا شکریہ ادا کرو اور اپنے ماں باپ کا شکریہ ادا کرو. خالق تو ہے، مالک تو ہے، پالنے والے تیرا شکریہ. ماں باپ کیوں؟ کہ اس لیے کہ وہ میری نعمتوں کا ذریعہ بنے. اگر ماں باپ ہمارے وجود کا سبب بن جائیں، ہم ان سے اف نہیں کر سکتے، ان کو جھڑک نہیں سکتے، ان کا شکریہ پہلے ادا کریں تب اللہ اپنا شکریہ قبول کرے گا. تو یہ ہمارے پاس جو دین ہے، جو ایمان ہے، جو مذہب ہے، جو شرافت ہے، جو انسانیت ہے، یہ کس نے بچا کے دیا ہے؟ کہ حسین نے بیٹا دیا ہے تب. میرے بھائیوں، حسین کو اچھا تھوڑی لگ رہا تھا جوان بیٹی کے نام کو اچھا لگ رہا تھا، ہمارے لیے کیا ہے؟ جوان بھائی کے پاس تڑپے ہیں، خود فرمایا ہے نا، کیا تم نہیں دیکھ رہے ہو لوگوں کو نیکیوں کا حکم نہیں دیا جا رہا، برائیوں سے منع نہیں کیا جا رہا ہے؟ میں اس لیے نکلا ہوں ان آمر بالمعروف وانہا عن المنکر، تاکہ لوگوں کو نیکیوں کا حکم دوں، برائیوں سے منع کروں. انی خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی، میں اس لیے نکلا ہوں تاکہ نانا کی امت میں اصلاح کر سکوں. اور آخری جملہ، کسی مذہب کے پیشوا نے یہ بات نہیں کہی ہے جو میرے مولا نے کہی ہے، فرماتے ان کان دین محمد لم یستقم الا بقتلی فیا سیوف
خودینی اگر دین پیغمبر بغیر میرے قتل کے نہیں بچ سکتا شرافت ہے یاد جو انسانیت ہے یاد جو نماز ہے یاد جو روزہ ہے یہ حسین کی قربانی کی بدولت ہے اگر حسین نہ ہوتے تو کچھ نہ ہوتا شاید اسی لیے ہمارے یہاں رسم ہو گئی ہے نماز پڑھ کے آ رہے ہو کہاں کا نماز پڑھا کس نے نماز بچائی اس کا شکریہ ادا کرو کہ نماز تو حسین نے بچائی شکریہ کیسے ادا کرے حسین کہاں ملیں گے کہ حسین ملنے کی ضرورت نہیں ہے وہ بڑے کریم ہیں یہی مسجد سے کھڑے ہو کے ایک سلام کرو تو مان لیں گے آج یہ جلوس بس اب یہاں سے میں چاہتا ہوں آپ کا وقت نہ لوں آج یہ جلوس اس جلوس کی واپسی میں ہے ہم لوگوں کی زبان پر چڑھ گیا ہے لوٹا ہوا ہم پڑھتے بھی ہیں آپ پوسٹر میں چھاپتے بھی ہیں لیکن کبھی غور کیا کہ یہ لوٹا ہوا قافلہ لوٹ کے نہیں شام کو فتح کر کے سب برداشت کیا بتاؤں آپ یہ شام کیا تھا اور حضرت زینب نے کیا کیا ہے شام کے ساتھ دو چیزیں جلدی جلدی سناتا ہوں یہ شام وہ ہے شام کا مزاج پہلے سمجھیے شام کی مینٹیلیٹی پہلے سمجھیے جانتے ہیں شام کیا تھا آپ کے ہمارے مولا آقا کتنا صبر کیا ہے آل رسول نے پتا ہے ہمارے آپ کے مولا آقا امیر المومنین کہاں شہید ہوئے کوفے میں ہے نا یہ خبر شام پہنچی تو ان عربوں کو پتا چلا کہ علی قتل کر دیے گئے تو وہ کہتا ہے کہ سنا ہے علی مار دیے گئے کسی نے کہا ہاں کہاں کا مسجد کوفہ میں وہ کہتا کیا علی مسجد کیوں گئے تھے سن رہے ہیں کیا ہے شام زینب فتح کر کے سنیے معلوم ہے شام کیا ہے وہ کہتا سنا علی مار دیے گئے ہاں کہاں مسجد کوفہ میں مسجد میں علی مسجد کیوں گئے تھے اس نے کہا نماز پڑھنے گئے تھے کہتا کیا علی نماز پڑھتے تھے یہ ہے شام جہاں یہ اڑایا گیا ہے کہ معاذ اللہ علی نماز نہیں پڑھتے تھے یہ ہے وہ شام جہاں اڑایا گیا ہے ایک خارجی نے خروج کیا ہے یہ بے دین ہے یہ لامذہب ہے یہ ہے وہ شام ایک ذرا سی مثال سنیے واپس یہ ہے وہ شام تب سمجھ میں آئے گا نا کہ زینب کیا کر کے شام سے آ رہی ہے جب یہ قافلہ شام میں داخل ہوا ہے معلوم ہے آپ کو یہ شام کی عورتیں تب بھی نکلی تھی لیکن جانتے کیوں تماشا دیکھنے میں اس تفصیل میں نہیں جاؤں گا کیا کیا ہوا ہے بوڑھے بوڑھے بچوں کی بات نہیں ہے بوڑھے بوڑھے لوگوں نے آ کے امام زین العابدین علیہ السلام سے بدتمیزی کی ہے شام میں جب یہ قافلہ داخل ہوا سناؤں آپ کو سنیں گے آپ بوڑھا آدمی ہے آیا امام زین العابدین علیہ السلام کے ناقے کے پاس کھڑا ہوتا ہے میری ہمت نہیں پڑ رہی ہے کہ میں وہ جملہ دوہرا ہوں نہیں دوہراؤں گا تو ہمارے بچوں کو پتا کیسے چلے گا کہ شام کیا تھا اور زینب نے کیا بنایا آتا ہے کھڑا ہوا امام سجاد علیہ السلام کے ناطے کے ساتھ استغفر اللہ آپ سب معاف فرمائیے گا ہائے کتابوں میں لکھا چھٹے امام نے اجازت دی ہے بتاؤ ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے ورنہ یہ بات پڑھنے لائق نہیں ہے آتا ہے امام کے ناطے کے پاس کھڑا ہوتا ہے کہتا الحمدللہ اس نے یزید کو فتح و نصرت عطا کی میں نے وہ جملہ نہیں کہا جو آپ کے دل کو ٹھیس پہنچے اس نے یزید کے ساتھ امیر المومنین کا لفظ بھی استعمال کیا خدا لعنت کرے اس پر اللہ کی حمد جس نے یزید کو امیر المومنین کو فتح و نصرت عطا کی اور یہی بات ختم نہیں کی اور
तुम लोगों का झूठ जाहिर कर दिया। ये मामूली है लेकिन वाकई क्या इमाम हुसैन की हिकमत अमली थी, कैसे कैसे लोगों को लेके आए। हम आप होते तो क्या करते, हर आदमी सोचे हम होते तो क्या करते, लेकिन इमाम का अंदाज देखिएगा, विद फुल्ली रिस्पेक्ट, न नाराज हुए न बददुआ दी। जैसे उसने ये जुमला कहा ना, हजरत ने निहायत एहतराम के साथ उससे पूछा, हल करातल कुरान या शेख, ए बुजुर्गवार क्या कुरान पढ़ा है आपने। उसने कहा हाँ पढ़ा है। इमाम ने कहा हल करात हाज़िह आयत, कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्ला मवद्दत फिल कुरबा, पढ़ा है। अरे शेख नाम हाँ पढ़ा है। फरमाया भैया फनहनु कुरबा, ए बुजुर्गवार वो कुरबा हम आए। هل قرأت هذه الآية واعلموا أنما غنمتم من شيء فلله خمسه وللرسول ولذي القربى, جب تم کو کچھ مال غنیمت ملے اس میں خمس ہے اللہ کے لیے, رسول اللہ کے لیے اور قربا کے لیے, پڑھا کہاں کہ وہ قربا ہم. هل قرأت هذه الآية وآت ذا القربى حقه, قربا کو ان کا حق دے دو, فدق والی آئے پڑھیے کہاں پڑھا ہے, فرمایا وہ قربا ہم. उसके बाद जो जुमला है अजब, सदके जाए इमाम पर, कैसे शाम को मिलके तुफी भतीजे ने फतह किया है, हल करात हाज़िह आयत इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज़्ज़ा अहलिल बैत वयुतहिरकुम तत्हीरा. कहा शेख नाम हाँ पढ़ा है, कहा भैया हम वही अहले बैत. जिसकी तहारत का ऐलान कुरान में हो रहा, वो तो बूढ़ा बिल्कुल हक्का बक्का है, हमको क्या बताया गया, खारिजी है बेदीन है ला, और ये क्या कह रहे, आके आता कहता कसम खाओ तुम लोग वही हो. इमाम ने फिर बड़ी संजीदगी से फरमाया, वल्लाह लनहनु हुम, खुदा की कसम हम वही है. जैसे ही उसको ये एहसास हुआ, अरे बाप रे हमने किसके साथ बदतमीजी की, आगे कहता है हल ली तौबा या रसूलल्लाह, ए फरजंदे रसूल क्या मैं माफ हो सकता हूँ. इमाम ने फरमाया बिल्कुल, इन तुब तताब अल्लाह अलैक, बिल्कुल तौबा कर अल्लाह कबूल करने वाला है. ये सूरत हाल थी शाम की, है ना, बस खत्म किया मैंने राजा नसार. ये सूरत हाल थी शाम की, जहां अमीरुल मोमिनीन तक के साथ इस तरह का मिजाज लोगों का था. एक हफ्ता जनाबे ज़ैनब ने मजलिस की, एक हफ्ता, और इस एक हफ्ते में कैसा इस पूरे शाम को पलटा. बस वो सुनिए, अब ये काफिला शाम से चला, मैं बीच का छोड़ देता हूं, अब भी औरतें निकली है. जब काफिला आया था तब भी औरतें घर से निकली थी, मगर तमाशा देख ले, अब जब काफिला जा रहा है तब भी औरतें निकली हैं, मगर तमाशा देखने नहीं, अब ये इस काफिले को रुखसत करो. रोइए अपने दो महीने की हसरत को आज पूरा, पर अपनी रहमत नाज़िल कर. सुनेंगे आप आराम आराम से कुछ देर पर. काफिला चला, औरतें आज भी आई मगर अब तमाशा देखने नहीं, रुखसत करने के लिए. और एक बुजुर्ग हैं जिनका नाम है आगा इश्तिहारदी, अपनी किताब में वो तो यहाँ तक लिखते हैं कि अब जो ये आज औरतें निकली है ना, एक औरत ऐसी नहीं थी जिसके बदन पर स्याह लिबास नहीं था. अब समझे कितना पलटा है हजरत ज़ैनब ने, फतह करके शाम को पलट रहे. काफिला चल पड़ा, आगे आगे काफिला है, पीछे पीछे शाम की औरतें हैं, कहाँ तक जाएंगे. एक वक्त तो आएगा ना कि जब वापस हो जाए ये लोग, काफिला चला जाए. अब जैसे ही वो मंजिल आई के काफिला आगे बढ़ जाए, ये शाम की औरतें वापस हो जाए,
तो रिवायत कहती है कि बीबी ने बीबी ने अमारी रोकी, अमारी का पर्दा हटाया, एक निगाह औरतों पर डाली, फरमाया ए शामियों हम जा रहे हैं। समझ गए होंगे आप क्या कहने जा रहे हैं। अरे मजलिसों में बड़े हुए ए साहिबाने औला, हम जा रहे हैं, तुमसे कुछ नहीं मांगते, बस एक ख्वाहिश है, जब हम आए थे हमारे साथ एक चार बरस की बच्ची थी जिसे बुलबुली हुसैन कहते, सबसे करबला होता हुआ जाता था। इमाम फरमाते वकुलना लिद्दलील मुर्रबिना अला तरीक करबला, हमने अपने रहनुमा से कहा उस तरफ से चलो जो करबला होता हुआ जाता है। और अब ये कारवां चल पड़ा कहा करबला के लिए। इत्तेफाक रिवायत जो कहती है कि जिस दिन ये काफिला करबला पहुंचा, इत्तेफाक है उस दिन 20 सफर थी, चेहलों का दिन था। इधर ये काफिला करबला की तरफ बढ़ रहा है, उधर रसूलुल्लाह के बुजुर्ग सहाबी हजरत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी पहले से मदीने से चले हैं, आए कूफे, कूफे से अपने दोस्त के यहाँ रह के कुछ आराम किया, अब कूफे से आए करबला। तारीख दी फतवाफ़ फी वक्त वाहिद, इत्तेफाक दोनों एक ही दिन। जाबिर भी पहुंचे करबला कब, चेहलुम के दिन, लेकिन शायद जाबिर पहले पहुंच गए। आए फुरात में गुस्ल किया, ये पहले जाहिर है इमाम के, आए इमाम की कब्र पर। अब मेरे पास अल्फाज नहीं है कि जाबिर जिसने हुसैन को गोदियों खिलाया है, जाबिर ने इमाम का बचपना देखा, जाबिर की उम्र ज्यादा है, जिसने गोदियों खिलाया आज वो जाबिर उसकी कब्र पर आए, आके सलाम किया, कुछ देर तक इमाम से बातें करते रहे, ज़ियारत अपने हिसाब से पढ़ते रहे, तब इमामों से ज़ियारत मंसूब, जाबिर अपने हिसाब से पढ़ रहे, पढ़ते पढ़ते ज़ियारत करते करते अजब रिवायत कहती है कि जाबिर रुक गए और रुक के गौर से
इमाम की कब्र को देखा, उसके बाद कहने लगे, हुसैन मैं बचपने से जानता हूँ तुमको, मैं इमाम का भी पूरी जिंदगी मदीने में गुजरी, जाबिर की पूरी जिंदगी मदीने, हुसैन मैं तुमको बचपने से जानता हूँ, ए मेरे हुसैन मैंने कभी जिंदगी में ऐसा नहीं देखा कि मैंने आपको सलाम किया हो और तुमने जवाब न दिया, ए मेरे हुसैन, ए मेरे हुसैन, माशाल्लाह। थोड़ा सा आप भी आराम कर ले। जाबिर इमाम के कब्र पर रो रहे हैं। पुराने जमाने में सुना होगा आपने, जो बुजुर्ग हैं उन्होंने देखा होगा, जानवरों के गले में घंटियां बांध दी जाती थी, तो जब जानवर चलते थे तो आवाज होती थी, चुनांचे जब काफिले कहीं चलते थे कई जानवर तो आवाजें होती थी। जाबिर कब्र इमाम पर है, वो अपने हिसाब से इमाम से बात कर रहे हैं, गुफ्तगू कर रहे हैं, बयान कर रहे हैं, रो रहे हैं कि इतने में जाबिर के कान में आवाज पहुंची। जाबिर समझ गए कि ये काफिले की आवाज है, साथ में उनका गुलाम था नौकर, गुलाम से कहने लगे कि एक काम कर, ये लगता है कोई काफिला आ रहा है, तो जाके जरा देख क्या, अगर इब्ने ज़ियाद का लश्कर हो तो कहीं छुप लिया जाए। उसके बाद कहने लगे, और सुन अगर तूने ये खबर बता दी ना कि मेरा मौला आजाद होके आ रहा है तो मैं तुझको आजाद कर दूंगा। गुलाम आ गया, कुछ देर के बाद दौड़ा भागा पहुंचा, कहता जाबिर क्या हुआ, तो इमाम सज्जाद अपनी बहनों और खुदियों के साथ आ गए। रुक जाइए, हर चीज किताब में थोड़ी होती है, हर बात रिवायत में थोड़ी होती है। आजकल आप लोग सबके पास मोबाइल है, कोई आदमी शायद ही ऐसा हो कि जो दुनिया खास करके करबला के हालात को चेहलुम के जमाने में ना जानता हो। गरीब, अमीर, लखपति, करोड़पति, अरबपति, इंजीनियर, डॉक्टर, आयतुल्ला, मौलाना, मुश्तहिद, देखा है ना, जब लोग जियारत के लिए करबला जाते हैं अमामा लगा लगा के लोग जायर के जूते पे पालिश, देखा है ना, आज 1400 बरस के बाद हम जैसे लोग जाते हैं, एक से एक करपति पढ़े लिखे लोग। सर यहाँ आपके गुजरात में एक शहर है पानोदर, ये 22 सफर से 3-4 दिन का बड़ा पैमाने पर प्रोग्राम करते हैं, तो मैं भी गया था, तो पिछले साल जब गया तो आखिरी दिन कुछ लड़के आए अंजुमन के, मौलाना साहब बड़ी मेहनत से तो आप आए और क्या बताएं आपसे मिल नहीं पाए, हम लोग आज ही पढ़ते हैं। कहाँ गए थे, तो करबला गए थे। आप लोग बताइए, अगर किसी के लिए पता चले कि करबला गए थे तो आप क्या कहिएगा, मौला ज़ियारत कबूल करे, यही ना कहिएगा, मेरे मुंह से भी यही निकला कि अल्लाह कबूल करे आप लोगों की ज़ियारत को, जानते हैं पूरी अंजुमन जाती है, जानते जवाब क्या दिए लोगों ने, कहा हम लोग ज़ियारत के लिए नहीं जाते मौलाना साहब, हमने कहा तब का जाते हैं तो ज़ियारत भी करते हैं बट मकसद ज़ियारत नहीं है, हमने कहा तब का हम लोग जाते हैं पूरी अंजुमन लेके, करबला और नजफ के बीच हमारा खैमा लगता है, हम लोग जाते हैं ज़ायरों की खिदमत के। और फरमाया आपने, आज 14 बरस के बाद 1400 साल के बाद हम जैसे लोग जाते हैं तो ज़ायरों की खिदमत के लिए हिंदुस्तान, पाकिस्तान, लंदन, अमरीका, दुबई, कुवैत, सारी जहान से लोग जाते हैं, काहे के लिए, ज़ायरों की सगी बहन आ रही है, बस जितना तड़प सकते हो सोच सोच कर। सगी बहन बेटियां आ रही है, है कोई इस्तकबाल करने वाला, जाबिर जाबिर इस बात को लगता है समझ रहे थे। गुलाम से कहते हैं एक काम कर, ले चल मुझको रास्ते पे खड़ा कर दे,
कम अज कम मैं ही अपने आका का इस्तकबाल कर लूं। अल्लाह ना करे जाबिर आके रास्ते में खड़े, अल्लाह ना करे परदेश में किसी पर कोई मुसीबत। मैं देख रहा हूं उसमें ऐसे लोग हैं तो ऊपर भी परदेश में मुसीबत। अल्लाह ना करे, खुदा खुदा इसमें जितने मर्द पता नहीं कितनों के चाहने वाले परदेश में है। या अल्लाह इन परदेशियों का वास्ता, सबको परदेश में सुनाना। अल्लाह ना करे किसी पर परदेश में कोई आफत आ जाए। जब मुसीबत पड़ती है परदेश में आदमी रोता है, तड़पता है, बिलखता है। धीरे धीरे जैसे जैसे वक्त गुजरता है आदमी नॉर्मल होता जाता है ना। लेकिन लाख वक्त गुजर जाए, जैसे ही कोई अपने वतन का दिख जाता है, जैसे ही कोई अपना दिख जाता है, इंसान को पूरा मंजर याद आ जाता है ना। रिवायत कहती जैसे ही इमाम सज्जाद ने जाबिर को देखा, सारा मंजर करबला था। माशाल्लाह, बस 7-8 मिनट की बात हो, सारा मंजर जाबिर की नजरों में घूम गए, सारी करबला ताजा हो गई। बताऊं क्या किया इमाम ने, सुनेंगे आप। इमाम ने जाबिर का हाथ पकड़ लिया, जाबिर आ, चलो जाबिर तुमको बताता हूँ कहाँ कहाँ क्या क्या हुआ। एक एक जगह लेके आए जाबिर, हा होना पोते ना ले जाने, यहाँ हमारे मर्दों का सबक। बच्चों को सफा किया गया और सुने गया बर्दाश्त कहे गया लेके आए जाबिर, हाँ होना और रेकत किया होना। ए जाबिर यही खैमे लगे थे, हाँ होना सभी अपने सामना, यही से हमारी औरतों को असीर किया गया, कैदी बनाया गया। जाबिर बस एक जुमला पूछू आगे बढ़ता हूँ। इमाम इमाम है, एक मर्द है, दो इमाम से ज्यादा कोई साबिर नहीं होता है। मर्द औरत के मुकाबले में ज्यादा साबिर होते। जब करबला पहुंच के इमाम को एक एक जगह याद आ रही है, आप बताइए जैनब का क्या हाल हुआ। अरे मेरे भाइयों बताओ रुबाब का क्या हाल हुआ। आपको रुकिए रुकिए, आमतौर पर हर साल जो दरमियान में तकरीर होती थी तो आखिर के लिए मैं छोड़ देता था, कुछ इधर उधर पढ़ लेता था। आज मौका मिला है, सुनिए आप। इसमें बहुत से लोग होंगे जो जियारत को जा चुके हैं, करबला जा चुके हैं। जाहिर लोग जरा सोच के बताएं, आप भी तो गए होंगे। सबसे ज्यादा आज जो काफिला जाता है जायरों का, वो कहाँ रुकता है? मशहद अमाम रजा 4 दिन, नजाफ मौला अली के यहाँ 4 दिन, कादमेन 1 रात, सामर्रा चंद घंटे। यही ना काफिला सबसे ज्यादा कहाँ रुकता है? नहीं मालूम आप पहुंचे कि नहीं पहुंचे। मैं क्या समझाना चाहता हूँ, आज हम जैसे लोग करबला जाते हैं सबसे ज्यादा, एक एक हफ्ता 10-10 दिन करबला में रहते हैं। सगी बहन आई है, रुबाब आई है, बेटियां आई हैं। आपको बताऊं कितने दिन ये काफिला रहा है करबला में? अब आप थोड़ा सा चुप होइए तो बताऊं, जानते हैं कितने दिन रहा ये काफिला करबला में? अब मेरी जहालत कही है, मेरी कम इल्मी कही है, मुझे तारीख तो मालूम है पढ़ा है,
कि ये काफिला कब पहुंचा करबला? 20 सफर को टाइम नहीं मिल सका मुझको कहीं। 10 बजे पहुंचा, 12 बजे पहुंचा, जोहर के बाद पहुंचा, शाम को पहुंचा। इतना कंफर्म है कि ये काफिला कब पहुंचा? 20 सफर को। 21 को पूरा दिन ये काफिला करबला में रहा। बस 22 को इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, अब उसको चाहे आप 3 दिन कह लीजिए, चाहे 2 दिन कह लीजिए, है पूरा दिन तो बस 21 का है। 20 को पहुंचे, 21 भर रहे, 22 को कह दिया चलो। सवाल होगा मौला, हम लोग जाते हैं 8-8 दिन करबला में रहते हैं, मौला सगी बहन 2 दिन, मौला रुबाब 2 दिन, मौला बेटियां 2 दिन। बस अजब नहीं हजरत जवाब दे, क्या करें, रहने दे, तुमको पता है इनकी हालत क्या है। अब हालत बताऊं आपको, इमाम सज्जाद की हालत तो सुन चुके हैं ना, अब बीबियों की हालत सुनाऊं आपको। तारीख कहती है कि इन बीबियों का हाल ये था कि जब करबला पहुंची ना, तो ये आती थी इमाम हुसैन की कब्र पर, हाय हुसैन, हाय हुसैन, कह के चीखती थी, अपने आप को इमाम की कब्र पर गिरा देती, गिरती थी बेहोश। एक बार दो बार नहीं है, जब आई हाय हुसैन। अजब नहीं इमाम जवाब दे, इनकी हालत देख रहे, अगर इनको करबला में रहने दे तो रोते रोते मर जाएंगे। लिहाजा 22 सफर को इमाम ने हुक्म दे दिया, अब कोई नहीं रहेगा यहां, चलो सब लोग मदीने। काफिला तैयार हो गया, सवारियां हमारी में बैठ गई। अचानक जिम्मेदार काफिला है, किसके सुपुर्द करके घर गए थे मौला, उसकी जिम्मेदारी है ना। देखा सब तो है, रुबाब नहीं है, समझ गए। अब पूरा कसीदा किसी के लिए नहीं कहा इमाम ने, पूरा कसीदा है इमाम हुसैन का जनाब रुबाब और सकीना के लिए। उसका एक मिसरा ये है, मुझको वो घर अच्छा नहीं लगता जिसमें रुबाब और सकीना। अब समझे आप रुबाब का। खुदा आज इस जुलूस हमारी में जितने औरतों मर्द जनो शोहर आए हैं, खुदा तुझे हुसैन और रुबाब उनके दरमियान वही मोहब्बत कायम कर दे। अगर किसी के यहाँ शौहर और ज़ौजा में इख्तलाफ है, खुदा तुझे रुबाब और हुसैन का वास्ता उनके इख्तलाफ। ज़ैनब समझ गई, आई, देखा बीबी इमाम की कब्र पर है, रुबाब जी काफिला वतन जा रहा है, जाइए। तुम नहीं चलोगी? इमाम कह रहे हैं। कहती है एक बात कहूं, बुरा तो मत मानिएगा। नहीं बोलो। का आपके भाई मार दिए गए, आपके बेटे मार दिए गए, आपका कुंबा मारा गया, लेकिन मदीने जाइएगा, अब्दुल्ला है ना। अरे मैं किसके लिए, को खत्म करने के लिए काफी, लेकिन ये अभी मदीने के जुलूस लेके आए हैं ना, दो चार है। काफिला जैसे भी हुआ करबला से चल पड़ा, लेकिन मदीने में दाखिल नहीं हुआ। रिवायत जो कहती है कि इमाम सज्जाद ने मदीने के बाहर काफिले को रोक दिया। अब ये मेरी खुशकिस्मती कहिए जो कहिए,
एक बच्चा पढ़ता था हमारे यहाँ स्कूल में वसीका में, यही करीब पे गाँव है डिघिया का। उसके वालिद का इंतकाल हो गया, वो मदीने में किसी आलम दीन के यहाँ रहते थे। तो उस बाप के मरने के बाद उन्होंने कहा, भाई अगर उनका कोई बच्चा हो तो बुला लीजिए, मैं रख लेता हूँ। वो यहाँ से वसीका छोड़, बाप तो मर ही गया था, वो मदीने चला गया। वो अब है आगे सिस्तानी के वकील। अब इत्तेफाक से पढ़ा हुआ, हम लोग जब 13 में गए हज के लिए तो वो लेके गया मौलाना के पास कि हम लोगों के उस्ताद, हम लोगों ने पढ़ा है। तो उन्होंने कहा, जब तुम्हारे उस्ताद आ गए तो ये लो चाबी, ये लोग एक हफ्ता मदीने में रहेंगे, ये लो गाड़ी, ये लो चाबी, इन लोगों को जहाँ जहाँ टहलाना हो टहलाना। तो अब या तो उसने खुद पढ़ा हो, या हो सकता है मजलिसी मेरे सुना हो कि जब काफिला मदीने में के करीब पहुँचा तो मदीने में दाखिल नहीं हुआ, मदीने के काफ़ी बाहर इमाम ने काफिले को रोक दिया। ये लड़का लेके अब वो शहर में आ गया, मदीने के बीचों बीच में है, तकरीबन सेंटर में है, वो लेके पहुंचा। इसी मैदान आज भी है। कल लगा मौली साहब वो मसाइब में पढ़ते हैं ना आप, के इमाम ने काफिले को मदीने के बाहर रोक दिया। मैं कहा, कल लगे ये वही जगह। काफिले को इमाम ने बाहर मदीने के रोक दिया। बशीर जो साथ गया था, बशीर का बाप भी अच्छा शायर था, उसी चीज को इमाम ने बशीर को बुलाया, कहा बशीर जाओ। जी मौला। कहा तुम्हारा बाप शायर था? कहा जी। कहा तुम भी कुछ शेर और कह लेते हो? बशीर ने कहा जी मौला। अब आप शायरों की भी अजमत का अंदाजा कर लीजिए, नौहा कहने वालों की भी अजमत का अंदाजा कर लीजिए। इमाम ने कहा बशीर तो हम यहाँ रुकते हैं, जाओ हमारे वतन वालों को, मदीने वालों को बता दो कि हम लोग आ गए। अब सुनिए बशीर की जबान से। बशीर कहता काफिला वहाँ रुक गया, खैमे लग गए, ये जैसे आप काले परचम देख लें अभी काम आ गए, ये ऐसे ही इमाम ने वहाँ भी रिवायत कहती जब खैमे लगाए मदीने के बाद तो इस तरह से काले परचम लगा दिए गए। बशीर अकेले मदीने में आए और पढ़ना शुरू किया, या अहले यثرب لا مقام لكم بها قتل الحسين قتل الحسين। ऐ मदीने वालों, अब मदीना रहने के लायक नहीं है, हुसैन कत्ल कर दिए गए। आप बताइए, मैंने दो बार कहा قتل الحسين, आपकी आवाज बुलंद हो गई, ये मदीने वालों ने जब अचानक सुना होगा قتل الحسين। बशीर कहता है वो शोर हुआ रोने का मदीने में, कि बशीर कहता ऐसा लग रहा था जैसे आज इमाम हुसैन शहीद हुए। पब्लिक निकल पड़ी पूरी घर से, और मैंने सबका उधर जाओ, वो पीछे काफिला ठहरा हुआ, मैंने इशारा किया पब्लिक उधर जा रही है। तब तक किसी ने कहा, ए बशीर जरा होशियार हो जाओ, ए बशीर क्या हुआ, संभल के, क्यों? कब जो बीबी आ रही है ना, वो अब्बास की माँ है। और बशीर के अपने बयान से ये लगता है कि बशीर ने ये तय कर लिया था कि भैया हम अपने मुंह से तो इमाम हुसैन के कत्ल की बात इनसे नहीं कहेंगे। बशीर कहते हैं जब आई पारा का क्या खबर दे रहा है तू? बशीर ने किसी एक बेटे का नाम, आपके बेटे भी मारे गए ना, मैं हुसैन का पूछ रही हूँ, सुनिए। रिवायत कहती है बशीर कहता मैंने दूसरे बेटे का नाम लिया, हुसैन की बता, मैंने तीसरे बेटे का नाम ले लिया, मैं कह रहा हूं हुसैन। बशीर कहता मैंने सोचा अगर आपकी अब्बास कह दोगे ना तो ये तड़प जाएंगी, तो मुझको नहीं कहना पड़ेगा कि हुसैन मार दिए गए। अब जो बशीर का जुमला है देखिए, बशीर कहता मैंने बचने के लिए कि न बताना पड़े मुझको, मैंने कहा आपका बेटे अब्बास भी तो मार दिए गए। जुमला सुने क्या? फरमाती है बशीर मैं हुसैन का पूछती हूँ, तो मेरे बच्चों की बात करता।
अब जुमला सुनिए हजरत उमर बनीन का, फरमाते मशीर बोल दी वमा तहत अलकदरा फदा लिअबी अब्द अल्लाह, मेरे बेटे क्या है जो कुछ आसमान के नीचे सब हुसैन पर कुर्बान। अब आपको मजीद मदीने में मैं आपको नहीं रखूं, बस बाहर आइए और खत्म किया मैंने। बशीर कहता है कि मुझको इतनी भीड़ हो गई, आप इसी में सोच लीजिए कि अगर किसी को यहां तक आना हो उस दरवाजे से आ सकता है आसानी से। मदीना छलक रहा है बाहर निकल करके, कोई आदमी घर में मर्द औरत नहीं, सब चले गए वहां। बशीर कहता है एकदम जैसे मैं अकेला मदीने में किसी सूरत से मजने को चीरता फाड़ता इमाम तक पहुंचा। इसी तरीके से मदीने वाले पूरे बैठ गए, एक कुर्सी लाई गई इमाम के लिए, कुर्सी रख दी गई। बस एक दिन में एक मजलिस में क्या क्या बयान कर दे, कितना कितना बयान कर दे, लिहाजा इमाम का जुमला सुनिए। कुछ देर तक तो इमाम बयान करते रहे, उसके बाद इमाम रुके, कहने लगे मदीने वालों मैं कितना बयान करूंगा, क्या क्या कहूंगा और तुम कितना सुन पाओगे। उसके बाद जुमला सुनिए, काश मैं समझा पाऊं। इमाम फरमाते सुनो मदीने वालों, पैगंबर ने हम लोगों की मोहब्बत के लिए जितनी हदीसें कही है ना, अगर रसूलुल्लाह उल्टा कहते हमसे दुश्मनी के लिए भी कहते तो ये यजीदी इससे ज्यादा नहीं कर सकते जितना कहा। यह अभी इमाम की तकरीर हो रही है, मैंने आपसे कहा था ना ये जैसे स्याह परचम, इमाम ने कहा खैमे लगवाए थे मदीने के बाद ऐसी परचम लगवा दिए थे। अब मुझे नहीं मालूम कि मोहम्मद हनफिया कहाँ थे, लेट इत्तला मिली इतना जानते हैं वो जहाँ थे खबर सुन के वहीं से भागे। बस आखिरी बार रिवायत कहती घोड़े को तेजी के साथ दौड़ाया, लेकिन अभी वहां तक नहीं पहुंचे बखाली ऐसे ही काला परचम दिख गया। इधर काले परचम पे नजर पड़ी, मोहम्मद हनफिया होश खोने लगे। अब होश खोने लगे, तारीख कहती घोड़ा अपनी रफ्तार में दौड़ रहा कि दौड़ते घोड़े से मोहम्मद हनफिया गिर पड़े बेहोश। किसी ने जाके इमाम सज्जाद से कहा मौला अरे अपने चचा की खबर दीजिए। इमाम आए देखा चचा बेहोश पड़े, बस खत्म कर दिया उन्होंने। तारीख कहती इमाम सज्जाद ने मोहम्मद हनफिया का सर उठाया चचा का, अपने जानू पे रख लिया, जानू पे रख लिया। जैसे ही होश आया आंख खोली इमाम को देखा, जुमला सुनाऊं, जैसे ही देखा देखते कहने लगे यबना अखी आईना अखी ए मेरे भैया की निशानी, अरे मेरा भाई का, अरे मेरा आईना खली, अरे मेरे बाप का जानशीन का चचा, हम यतीम हो गए। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته।
السلام عليك يا مولاي يا صاحب الاسلام الزمان السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا امام الانس والجان السلام عليك يا شريك القران السلام عليك يا مظهر الايمان السلام عليك يا امام زماننا هذا جل الله فرجك وسال الله مخرجك وظهورك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته